क्या आप जानते हैं महाराष्ट्र का एक ऐसा गांव जहां रात होते ही कोई बोलता तक नहीं। दिन में ये गांव बिल्कुल सामान्य है, लेकिन जैसे ही रात 10 बजे घड़ी बजती है पूरा गांव मौन हो जाता है। गांव वाले कहते हैं कई साल पहले यहाँ कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद से रात होते ही सब खामोश रहते हैं। न कोई बात करता है, न कोई बाहर निकलता है। लोग मानते हैं जो भी रात में आवाज करता है उसके साथ अजीब हादसे होते हैं। कई लोग बीमार पड़ गए और कुछ तो अचानक गायब हो गए। आज तक कोई नहीं जान पाया कि ये खामोशी सिर्फ डर है या सच में इस गांव पर कोई अदृश्य शक्ति राज करती है। ये रहस्यमयी घटनाएं किसी और जगह की नहीं बल्कि महाराष्ट्र के लातूर जिले का हसोरी गांव है, जो कई दशक पहले इन हादसों का गवाह बना था। लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि हाल ही में 2022 में लोगों ने जमीन के नीचे से तेज आवाजें सुनी, जैसे कोई अदृश्य शक्ति धरती को हिला रही हो। अगर आप इस पर अगला वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में लिखिए नेक्स्ट वीडियो और वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें।